हाँ भाई दोस्तों, आज आपको पंखी फिट करना सिखाएंगे। टंकी कैसे फिट करते हैं। तो सबसे पहला स्टेप अपना स्टैंड होना चाहिए टंकी का। दूसरा आपका है अपना टंकी में सुराख कैसे करें। आसान सा तरीका है। एक इंची पाइप को लेकर इनमें सुराख कर लो। एक यहाँ से कर दो सुराख आउटलेट के होंगे। ये इंदा दोबारा इसकी जूट सी चंड ली थोड़ी थोड़ी। उसके बाद आता हमारा टैंक निप्पल कैसे फिट करें। भीतर उड़ जाला रोक ले भीतर उड़। उसके बाद आता हमारा टैंक निप्पल कैसे करें। थोड़ा इस पे धा लगा ले। उसके बाद एक टंग निप्पल का एक भाग यहाँ से चढ़ा लीजिए और एक भाग अंदर है, एक नट और एक वर्सल। इसे कैंपराइज के साथ कस लीजिए, थोड़ा हाथ के साथ कस लीजिए। ऐसे ही करके दूसरा टैंक निप्पल फिट करना है। अगर दो आउटलेट के कनेक्शन है, थोड़ा थोड़ा स्पेदा लगा लीजिए। थोड़ा इस वर्ष लगा लीजिए। और टंकी के अंदर से ऐसे इस वर्सल और नट को, ये जो टैंक निप्पल आ रही है देखना जो आप उसमें कनेक्ट करें। ये नट पूरी तरह से अच्छे से इस टंकी में से दो कनेक्शन मिल जाएंगे। खिंच गया। सबसे पहले लाइए आज आपको टंकी फिट करना सिखाएंगे। टंकी कैसे फिट करते हैं। सबसे पहला स्टेप अपना स्टैंड होना चाहिए टंकी का। सबसे पहले वाल लगाना। टंकी में सुराख कैसे करें। आसान सा तरीका है। उसके बाद फिर एक छोटा टुकड़ा काट लीजिए। एक इंची पाइप को लेकर इनमें सुराख कर लो। यूनियन एक यहाँ से सुराख आउटलेट यहाँ से यहाँ ले लीजिए। इसको आरी के ब्लेड से काटिए।
टी ले लीजिए एयर के लिए। दोबारा इसकी जूट से चल रही है थोड़ी। उसके बाद आता है टैंक निकलो कैसे फिट करें। रोक ले भीतर। उसके बाद आता है टैंक निकल कैसे करेंगे। थोड़ा इस पे दाल लगा दिया। एक आउटलेट का कनेक्शन हो चुका है, दूसरा जिस तरह पहले वाला आउटलेट किया था वैसे ही दूसरे को कनेक्ट करें। उसके बाद एक टैंक निकल का एक भाग यहाँ से डाल लीजिए और इसको साफ करके, और एक भाग अंदर है, एक नट और एक वर्सल। यहाँ भी एक टील लगा दीजिए टेम्पराइज के साथ ताकि कस हवा लीजिए, थोड़ा हाथ के साथ कस लीजिए। ऐसे ही करके दूसरा टैंक निकल फिट करना है। अगर दो आउटलेट के कनेक्शन है, थोड़ा थोड़ा स्पेदा लगा लीजिए। थोड़ा लगा लीजिए। और टंकी के अंदर से ऐसे इस वर्सल और नट को, ये जो टैंक निकल आ रही है देखने में, ये पक्के वाले उसमें कनेक्ट करें नट पूरी तरह से अच्छे से। इस टंकी में से डबल बैंड लगा है, सिंगल बैंड लगा है। खिंच गया। हाँ भाई दोस्तों, आज आपको टंकी फिट करना सिखाएंगे। टंकी कैसे फिट करते हैं। दूसरा पहला स्टेप अपना स्टैंड होना चाहिए टंकी का। दूसरा अपना टंकी में सुना दो टुकड़े एक टंकी से ऊपर जाने चाहिए, टुकड़े दोनों। एक इंची पाइप को लेकर ये दोनों एयर के टुकड़े हैं टंकी की हवा निकलने के लिए, और इनको दोनों साइड से सलोशन लगा के ठोक दीजिए दोनों टुकड़ों को। ये लीजिए दोनों एयर वाले कनेक्शन तैयार। आउटलेट ये बोर वाली पाइप है जो टंकी को भरने का काम करती है। टंकी में फिट करने के लिए इसमें एक बैंड आरी के ब्लेड से काट के बैंड लगा दिया है। दोनों साइड स्लोचन लगा के और पाइप के साथ स्लोचन के साथ कनेक्ट। दोबारा इसकी जूट से चल रही है थोड़ी थोड़ी। बोलो। और जो ये आपको ये पाइप दिख रही है ना, ये ये नीचे सप्लाई का पानी भी है। नीचे कनेक्शन है, पॉइंट दे रखा है सप्लाई का, इसमें कनेक्ट करके और सीधे टैंक में डाल देंगे। तो दोस्तों अपनी टंकी जुड़ के तैयार हो चुकी है। सबसे पहले टैंक निप लगाइए, फिर वाल लगाइए, फिर यूनियन लगाइए, उसके बाद टी लगाइए एयर के लिए, और ये
दूसरे आउटलेट का कनेक्शन है, इसमें भी एयर का टुकड़ा लगा दीजिए। फिर यहाँ से आई उसके बाद एक टैंक सप्लाई का पाइप है, सप्लाई का पाइप यहाँ से आके चढ़ा लीजिए। यहाँ से लगे नीचे सप्लाई की टूंटी दी हुई है और एक भाग अंदर है, एक नट और एक वेसल टंकी में फिट हो गई। और ये ओवरफ्लो का कनेक्शन है और हमारी टंकी टूट के तैयार हो चुकी है।